घर में छोटी मोटी लीकेज की परेशानियां बड़ी सी हेडेक बन जाती है ना। पर अब चिंता की कोई बात नहीं, मिलिए एल्यूमिनियम वाटरप्रूफ टेप से। ये एक सुपर स्ट्रॉन्ग वाटरप्रूफ टेप है जिसके मदद से आप किसी भी तरह के क्रैक या पानी के लीकेज को आसानी से रोक सकते हैं। इसे आप किसी भी सरफेस पर लगा सकते हैं, चाहे वो कंक्रीट हो, प्लास्टिक, मेटल, वुड या फिर ग्लास, चाहे टपकता हुआ पाइप हो या खिड़की में दरार। ये टेप हर तरह की लीकेज को 1 मिनट में ठीक कर देता है। ये टेप हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस है, पानी के अंदर भी इसका एडहेसिव बहुत अच्छी तरह काम करता है। तो आप भी इसकी मदद से अपने घर में किसी भी तरह की क्रैक या लीकेज को रिपेयर कर सकते हो। पसंद आया हो तो आज ही ऑर्डर करें।